Good morning, student. Today we are going to discuss about menopause. Menopause, defined by the WHO as the preeminent sessions of the menstruations resulting from loss of ovarian follicular activity, means क्या है कि menopause दे विच किया जरिया ovarian है follicular activity जो reduce हो जाती है, means egg दी जरी production है वो reduce हो जाती है. Determined the retrospectively from the date of the last menstrual period after 12 month of amenorrhea with no other attributable causes. ਇਹ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਲਾਸਟ ਮੀਨੋਪੌਜ਼ਲ ਮਤਲਬ ਲਾਸਟ ਜਿਹੜਾ ਵੀਮੈਂਸ ਨੂੰ ਸਰਕਲ ਆਇਆ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੋਂ 1 ਇਅਰ ਜਾਂ 12 ਮੰਥ ਤੱਕ ਉਸ ਨੂੰ ਐਮਨੋਰੀਆ ਰਹਿੰਦਾ ਮੀਨਸ ਕੋਈ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੌਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪੀਰੀਅਡ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮੀਨੋਪੌਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਪ੍ਰੀਮੀਨੋਪੌਜ਼ਸ सिम्टम्स जिहड़े ने प्रीमीनोपॉज़ल्स दे विच की आ ट्रांजैक्शंस आंदियां ने चेंजेस आंदियां बॉडी दे विच इंक्लूड द ईयर प्रायर टू द मीनोपॉज दैट इनकंपासेस द चेंजेस फ्रॉम टू द नॉर्मल ओवलाइजेशन सर्कल टू द सेशंस ऑफ द मेंसेस. नॉर्मल सेकुलाइजेशन दे प्रोसेस दे विच उहनूं स्टार्टिंग दे विच ही जिहड़े की आ एज दे जिहड़े सिम्टम्स ने उह मीनोपॉज़ दे विजुअलाइजेशन होने लग जांदे जिहनूं असीं की आ प्रीमीनोपॉज़ल्स बोलदे आ. हैलमार्क इज द स्किप्ड पीरियड एंड लोंगर ड्यूरेशन बिटवीन द पीरियड ऑफ 40 to 60 डे. ਜਾਂ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਕਿਪ ਹੋ ਗਿਆ ਪੀਰੀਅਡ 2-2 ਮੰਥ ਜਾਂ 3-3 ਮੰਥ ਦੇ ਇੰਟਰਵਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਪੀਰੀਅਡ ਆ ਰਹੇ ਨੇ. ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਦੇ ਇੰਟਰਵਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੋ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਪੀਰੀਅਡ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲੌਂਗ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ. ਮੀਨਸ ਕੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ 28 ਡੇ ਦਾ ਨਾਰਮਲ ਸਰਕਲ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਸਰਕਲ ਹੀ ਸਾਲ ਜਾਂ 1.5 ਸਾਲ ਤੱਕ ਇੰਨਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ 40 ਜਾਂ 60 ਡੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਰੈਗੂਲਰ ਪੀਰੀਅਡ ਆਉਂਦੇ ਆ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦ ਪ੍ਰੀਮੀਨੋਪੌਜ਼ਲ ਸਿੰਪਟਮ. क्लाइमेट्रिक दे विच की आंदा है कि रेफर टू द पीरियड ऑफ द टाइम व्हेन अ वीमेन पासिस फ्रॉम अ रिप्रोडक्टिव स्टेज ऑफ हर लाइफ और टू अ नॉन रिप्रोडक्टिव स्टेज. हुण इहदे विच की है कि नॉन रिप्रोडक्टिव स्टेज वल नूं जा रही है कि मीन्स मीनोपोजल स्टेज दे विच की है वीमेन्स की ली गया कि वह बेबी नूं जिहड़ा की है बर्थ नहीं दे सकती ड्यूरिंग टू द रिड्यूस द फंक्शंस ऑफ द ओवलाइजेशन. Include menopausal transition, menopause and the post-menopausal year. ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਫਸਟ ਮੀਨੋਪੋਜ਼ਲਸ ਆਏਗਾ ਫਿਰ ਪੋਸਟ-ਮੀਨੋਪੋਜ਼ਲ ਈਅਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਇਨਕਲੂਡਡ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਔਲ ਬਾਡੀ ਦੇ ਸਿਸਟਮਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਇਫੈਕਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਪ੍ਰੀਮੈਚੁਅਰ ਓਵੇਰੀਅਨ ਫੇਲੀਅਰ refer to the sessions of to the menstruations due to the depletion of ovarian follicles before the age of the 14. hun ki hai jehdi ki hai premenstrual ovarian failures hunde means ovaries jehdi apni functions karna follicles di production unnu reduce karna start kar dindi hai before of the age of 40 means 35 36 37 years to jaake ki hai ovaries ke jehdi hai wo complication aa jandi hai. so is karke always je asi pregnancy de process nu dekhiye ta is nu late pregnancy ch conceive kita janda hai ki je more than of the 35 years hunda jide vich ki complications ho sakdiyan. complication kyon hundiyan ne kyunki ovarian jehde follicles ne unna de vich hormonal changes aa jandiyan ne also known as the premature menopause. inu asi premature menopause found karde ha. Estrogen replacement therapy ERT refer to the administrations of physiologic doses of the estrogen by oral and topical routes to postmenopausal women without additions of the progesterone. ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਅਸੀਂ ਫੀਮੇਲਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਦਾ ਏਜਿੰਗ ਫੈਕਟਰ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮੈਡੀਕੇਸ਼ਨਸ ਦਿੰਨੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਈਸਟ੍ਰੋਜਨ ਦਾ ਲੈਵਲ ਓਰਲ ਜਾਂ ਟਿਪੀਕਲੀ ਰੂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦਿੰਨੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਪ੍ਰੋਜੈਸਟਰੋਨ ਦਾ ਲੈਵਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬਟ ਈਸਟ੍ਰੋਜਨ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੈਬਲੇਟਸ ਨੇ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੀ ਆ ਫੋਲਿਕਲਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਸਟਿਮੂਲੇਟ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ. ਮੀਨੋਪੌਜ਼ ਜੈਨੇਟਿਕਲੀ प्रोग्राम्ड नॉर्मली है कि जीन्स दे विच ये नॉर्मल म्यूटेशंस हुंदियां ने सेल स्ट्रक्चर्स बनदा नॉर्मल बॉडी दे नॉर्मली उहदा अकॉर्डिंग टू द एज ब्रीडिंग प्रोसेस नाल चलदा बिटवीन 51 टू 52 ईयर ऑफ द एज. जिहड़ा 50 तो प्लस जाके की मीनोपोज हो जांदा नॉर्मल मीनोपोजल जिहड़ी रेशियो है वो 47 टू 52 ईयर्स दे विच विच किसे नूं भी हो सकदा. इट्स नॉर्मल डिपेंडेंट ऑन टू द फिलोसफी ऑफ द बॉडी एंड फिजियोलॉजिकली बायोलॉजिकली डिवेलपमेंट ऑफ द बॉडी. एवरेज मीनोपोज एज ऑफ द Philippines is 47. Hormonal changes in the menopause. Reductions in estrogen 2 and estrogen 1. Both estrogens the levels the which changes aayega normal ratio kiya 15 to 18 hai.
पिकोग्राम्स है पर मिलीलीटर है, बट ये डिक्रीज हो जाएगा नॉर्मल रेशो च। इनक्रीज फॉलिकल स्टिमुलेशन हारमोनस एंड लिथियनाइजिंग हारमोनस ने जोड़े वह स्टिमुलेट हो जाएंगे। ये नॉर्मल ग्रोथ हारमोनस ने जोड़े वो नॉर्मल रहेंगे, नॉर्मल थायरॉयड स्टिमुलेटेड हारमोनस नॉर्मल रहेगा, नॉर्मल ए सी टी एच किया एंड adrenocortic tropic hormones means kidney functionings that is the normal contribute to productions of the adrenocytidines and DHEA and DHEAS by to the adrenal gland de vich normal rehnge DHEA da hega dehydro epiendrostroin androstroin te S da naal hega dehydro epiendrostroin सल्फेट हारमोनस जो नॉर्मल बॉडी के नॉर्मल रहेंगे बट ये की होएगा कि जरा टेस्टोस्टेरोन का लैवल है वह डिक्रीज हो जाएगा। सिस्टमैटिक इफेक्ट ऑफ द मीनोपोज, सिस्टमैटिक इफेक्ट की पैणगे इन्हें मीनोपोज के। फर्स्ट ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम की आएगा, विसोमोटर सिमटम्स जड़िया की है हॉट फ्लशिज मीनस ब्लड सर्कुलेशन या फिर की होती है नर्व इंपल्स के करके आएगा। सॉरी ड्यू टू द फॉल इन द ईस्ट्रोजन लैवल, जो ईस्ट्रोजन का लैवल फॉल्स हो गया तो प्रीसेप्टिएटेड हुण इहदे विच की सिमटम चेंजेस हो जाएंगे लाइक दैट पेशेंट के नमीनेशन होनी है जो स्टार्ट हो जाएंगे। रिजल्ट फ्रॉम टू द हाइपोथैलमिक रिस्पोंस प्रोबेबली मेडिएटेड बाय टू द कैथेकोक्लोमाइंस। हुण इहदे विच की है कि जो हाइपोथैलमस है उहदे विच की है नॉर्मली हारमोनस का इंबैलेंस हो जाएगा। द फर्स्ट कंसैप्ट इज दिस कि इहदे विच की है कि जो पिट्यूटरी है दैट इज द मास्टर ग्लैंड ऑफ द और होल बॉडी के जेड़े की आ ग्लैंड्स नूं कंट्रोल करके रखता, पर जो तो बॉडी के जेडे हारमोनल चेंजस आदि ने तो पिट्यूटरी के उपर इफेक्ट पाँगा। फरदर पिट्यूटरी की है कि वह थर्मस ग्लैंड नूं फिर वो चेंजस करने जो नर्वस सिस्टम है जोड़ा वो अफेक्टड होगा। नर्वस सिस्टम के आएगा कि बिहेवियर और परसनैलिटी चेंजस ने जिहड़ियां वीमेन्स के नॉर्मली की आ सिमटमैटिक होंदिया ने ओबजर्वेबल होंदिया ने। फीमेल के डिप्रैशन होएगा, बिहेवियर चेंजस होएगा, हॉट फ्लशिश मीनस की है जिन्होंने असं कहने कि पेशेंट नूं सडनली स्वेटिंग होएगी। सिस्टमैटिक इफेक्ट ऑफ द मीनोपोजिस इंटैगोमेंट्स के होएगा हूँ कि स्किन के उत्ते की आ गया डिक्रीज इन कोलेजन। कोलेजन की होंगे कि नॉर्मल जी फीमेल्स की अपेयरेंस है स्किन टाइटरिंग रिंकल फ्रीज ये सारा प्रोसैस है जो स्किन टैक्सचर ये कोलेजन से प्रैक डिपेंडेंट होंगे। बट जो कोलेजन की प्रोडक्शन है जी डिक्रीज हो जूगी फीमेल्स के स्किन के स्किन कंपलैक्शन है जोड़ा वो पिगामेंटड हो जूगा। तो वो की है नॉर्मल जी रिंकल प्रोसैस वगैरह वो की है नॉर्मली एज वीरिंग प्रोसैस के नाल की है स्पीडली हो जाता जो मीनोपोजिस हो जाता। रिप्रोडक्टिव सिस्टम के जेनिटल अट्रॉपी जेनिटल एरियाज के अट्रॉपी होंगी है। स्केलेटल सिस्टम के बोन लॉस बोन की मतलब की है कैल्शियम डिफॉर्मिटी आ जाती है जिसे करके की है बोनस ने जिहड़ियां वो वीक पैनिया स्टार्ट हो जाए ने। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के अल्सरलेटेड लाइज इन द टोटल कोलेस्ट्रोल हम बॉडी के जो कोलेस्ट्रोल का लैवल है वो हायर हो जाता। मैनेजमेंट ऑफ द प्री मीनोपोजल्स एंड पोस्ट मीनोपोजल्स वीमेन्स जिहड़ियां प्री एंड पोस्ट मीनोपोजल्स के उन्होंने विसोमोटर सिस्टम सिमटम्स ने सॉरी जिन्होंने की आ लाइफ स्टाइल चेंजस गुड बॉडी टैंपरेचर उन्होंने चाहिए ताकि उन्होंने कोल्ड कंप्रेशन ना आन ना उन्होंने की आ हॉट फ्लैशिज आन। इस करके पेशेंट्स में की आ नॉर्मल की आ फुल बॉडी टैंपरेचर है जोड़ा उसमें मेनटेन रखना है। बट ये की आ टेक केयर ऑफ द पेशेंट्स की आ हाइपोपरैक्सिया ना हो। नैक्सट इज द रेगूलर एक्सरसाइज करनी है उन्हें पेस्ट रेस्पीरेशन पीस के रखना है मतलब कि उन्हें रेस्पीरेटरी एक्सरसाइजिज होनी है। अवॉइडेंस ऑफ द हॉट फ्लशिज ट्राइगर जी रीजनस करके उन्होंने हॉट फ्लशिज आते हैं लाइक दैट की आ एनजाइटी लैवल हायर होन करके डिप्रैशन होने करके बिहेवियर के इरीटेशन होने करके तो उन्हें मैडीटेशन के नाल मतलब कि उस सिचुएशन के हील करना। मेनटेनिंग ए हैल्दी वेट पेशेंट्स ने जोड़ा अपना वेट है उसको कंट्रोल करना और उसको मेनटेन करके रखना। लो डोज ऑफ द एच आर टी या फिर ई आर टी मीनस की आ हारमोनल रिप्लेसमेंट थैरेपी होएगा या फिर की है ईस्ट्रोजन रिप्लेसमेंट थेरेपी। ट्रांसडर्मल इस्ट्राडोल ईस्ट्रोजन के असं इन्हों दे सकते हैं जी मेडिकेशन है टिबोलोनी टिबोलोनी दिस इज द केमिकल्स नेम है जी कि असं पेशेंट को दे सकते हैं जिद की आ पेशेंट के विच के जिहड़े सिमटम्स आ रहे हैं जिवें कि बोन डिफॉर्मिटी हो रही है बोनस के वीकनेस आ रही है सो उन्होंने न्यूट्रिएंट कंपोनेंट्स के नाल नाल असं उसनों ईस्ट्रोजन भी है जो प्रोवाइड करवाएंगे। मैनेजमेंट ऑफ द प्री मीनोपोजल्स एंड पोस्ट मीनोपोजल वीमेन्स कंटिन्यू एंड
अर्जोजेनिटल एट्रोपी इहदे विच कि असीं हारमोन थेरेपीज देवांगे जिहदे नाल कि वजाइनल मॉइस्चराइजर रहेगा ड्यूरिंग टू द हारमोनल थेरेपी ड्यूरिंग टू द हारमोनल चेंजेस ड्यूरिंग टू द रिप्रोडक्टिव एज जिहड़ी बीरिंग है उहदे रिड्यूस होण दे नाल जिहड़ियां कि आ वीमेन्स दे विच की है कि जिहड़ा वजाइनल लुब्रिकेशन है सैक्सुअल लिबिडो है उह रिड्यूस हो जाती है और जिहदे करके वजाइनल ड्राइनैस और इचिंग है जिहड़ी उह इनहैंस हो जाती है सो उहदे नाल नाल असीं कि आ उहनूं हारमोनल थेरेपीज देनी है जिहड़े कि आ उहदी लिबिडो नूं इनहैंस कर देंगे नॉर्मल लेवल्स नूं मेंटेन करेंगे प्लस पेशेंट नूं वजाइनल मॉइस्चराइजर्स देने ने जिहदे नाल उहदी इचिंग है जिहड़ी उह रिड्यूस हो जूगी नेक्स्ट इज द लो डोज वजाइनल प्रोडक्ट्स आर टू द ट्रीटमेंट ऑफ द चॉइस इहदे विच पेशेंट नूं असीं ज़्यादा केमिकल नहीं दे सकते बिकॉज़ वजाइनल डाउचिंग प्रोसेसेस आ हार्मफुल बट इहदे विच असीं की आ लो डोज दे विच जिन्हां नाल ज़्यादा केमिकल कंपोनेंट्स नहीं है उह पेशेंट नूं प्रिस्क्राइब कर सकदे आ जिद्दां कि जेलीज फॉर्म काइंड जिहड़ियां ने उह यूज कर सकदी आ ड्यूरिंग टू द इंटरकोर्स रेगुलर सैक्शुअल एक्टिविटीज पेशेंट अपनी एक्टिविटीज नूं रेगुलर रख सकता है टिबिलोन्स दैट इज द थेरेपीज ऑफ द ईस्ट्रोजन विद द कैल्शियम एंड विटामिन डी थ्री नेक्स्ट इज द एच आर टी एंड ई आर टी हैव द बेनिफिशियल इफेक्ट ऑफ मेंटेनिंग ऑफ द स्किन थिकनिंग प्रिवेंशन ऑफ द डिमेंशिया एंड इंप्रूव मूड डिसऑर्डर जिहदे करके हारमोनल बैलेंस मीनस की आ कि ईस्ट्रोजन का लैवल जो बॉडी रहेगा तो वह पिट्यूटरी है जी फुल बॉडी के हारमोनस ने बैलेंस रखेगा जिदे करके जिहड़ियां चेंजेस आ जांदियां सीगियां हाइपोथैलेमस ग्लैंड्स करके या फिर वह डिमेंशिया आ रहा सी वो रिड्यूस हो जूगा ओस्टियोपोरोसिस ओस्टियोपोरोसिस दे विच सब तो बेस्ट हैगा कि टिबिलोनिन दैट इज़ द हारमोनल थेरेपी हुंदी है जिहदे विच ईस्ट्रोजन थेरेपी दित्ती जाती है प्लस इनकलूडड हुंदी है कैल्शियम और डी थ्री जां असीं पेशेंट नूं सैपरेटली कैल्शियम दे सकते हैं 1200 mg to 1500 mg पर डे अकॉर्डिंग टू द एज कार्बोनेट हैज़ टू द 14 एलीमेंट्स कैल्शियम एंड कैल्शियम लैक्टेट हैज़ टू द 10% ऑफ अ एलीमेंट्स ऑफ सी ए सो दी नीड के अकॉर्डिंग असं उसमें कैल्शियम है जी प्रिस्क्राइब करवानी है नेक्स्ट इज विटामिन डी इज 400 to 600 ounces दैट इज एंगेज इन ए रेगुलर वेट ब्यूरिंग एक्सरसाइज लाइक टू द वॉकिंग पेशेंट नू इनकरेज करना है कि उन्हें रेगुलर वॉक करनी है कोई हैवी एक्सरसाइजेस नू अवॉइड करे वॉक कर सकता पेशेंट रेगुलर जिहदे नाल उहदा बॉडी वेट है जिहड़ा वो मेनटेन रहे और बोन्स के उत्ते जिहड़ा प्रैशर आ वो घट होए Premenopausal bleeding should always be investigated in the rule out of the organic causes. किसी भी reasons दे करके उसनु उन्हें हमेशा की उसनु follow up करते रहना. Medical management maybe is recommended if the endometrium is normal. जे उन्हें medical tell है कि endometrium is the कोई भी process तो उधर कोई changes नहीं आ रही हैं तो उन्हें medical management ही suitable है. Non-steroid anti-inflammatory are used to the minimum of normal bleeding into the absence of the menopausal symptom. जित्थे ही उन्हें 1 साल निकल गया continuous विदाउट पीरियड और तो बाद चो उन्हें कोई भी ब्लीडिंग होंगी है या वो की है तो असं नॉन स्टेरॉइड एंटी इनफ्लामेटरी दे सकते हैं क्योंकि उन्हें इंडोमेट्राइटिस का इनफ्लामेटरी प्रोसैस का जोड़ा हो सकता या वजाइनल ड्राइनेस या इचिंग होने करके पेशेंट्स में यही इनफ्लामेटरी प्रोसैस है जोड़ा वो होएगा पोस्ट मीनोपोजल फेज ओस्टियोपोरोसिस कैल्शियम एंड विटामिन डी थवांगे एच ई आर टी होगा ये होएगा एल्ड्रिनोनेट रेसिडोनेट एंड रिलैक्सोफाइनी एंड पैरथोथायरॉयड हारमोनस जड़े कि आ बाकी दे पैराथायरॉयड हारमोनस इंबैलेंस हो जाता क्योंकि एक हारमोनस ने निकलने तो पेशेंट के थायरॉयड फ्लैक्सीबिलिटी आ जाती है पेशेंट हाइपोथायरॉयड जा सकता या फिर हाइपर हो सकता है सो उन्होंने नाल नाल पेशेंट्स नूं की है इस चीज़ पर फोकस करना कि जड़ियाँ की उहदा बोनी स्ट्रक्चर आ उहदे ते इफेक्ट पै रहा नेक्स्ट आ गया कार्डियोवैस्कुलर डिसीज देयर इज द सिग्निफिकेंट इंक्रीजिंग ऑफ टू द कार्डियोवैस्कुलर इवेंट्स आफ्टर टू द हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी यूज इट इज द यूज शुड ओनली बी टू द रिवर्स ऑफ दोज एक्सपीरियंसिंग सीवियर मेनोपोजल सिम्टम एंड टू द रेकमेंडेशन शुड बी इंक्लूड ओनली द लो डोज हुण जिहड़े पेशेंट्स नूं कार्डियोवैस्कुलर डिसऑर्डर्स ज़्यादा डिवेलप हो रहे हैं उसनों असीं हारमोनल थेरेपी है जी हायर डोज के नहीं दे सकते उसनों असीं नॉर्मल डोज या लो डोज के देवे बट असीं उसनों प्रॉपर मोनीटरिंग करना है तो पेशेंट्स उसे ही असं हारमोनल थेरेपी प्रिस्क्राइब करवानी है जिसमें सिमटम्स ने जो सीवियर ने जो माइल्ड सिमटम्स ने या नैचुरल प्रोसैस है मीनोपोज का फिर कोई मेडिकेशन नहीं प्रिस्क्राइब करनी कंट्राइंडेशन ऑफ टू द हारमोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी या ईस्ट्रोजन रिप्लेसमेंट थेरेपी करंट पास्ट या फिर सस्पेक्टेड ब्रेस्ट कैंसर है पेशेंट नू प्रीवियस पास्ट या फिर हुण उहनू ब्रेस्ट कैंसर है नाउन एंड सस्पेक्ट
अट्रैक्टेड ईस्ट्रोजन डिपेंडेंट मालजन ट्यूमर, पेशेंट को ईस्ट्रोजन डिपेंडेंट मालजन ट्यूमर हो गया। अनडायग्नोस्टिक जेनेटल ब्लीडिंग, पेशेंट को अनडायग्नोसिस रीजन नहीं पता बस जेनेटल ब्लीडिंग हो रही है। प्रीवियस आइडियोपैथिक एंड करंट वीनस थ्रोम्बोब्लॉइज़म, डीप वेन्स प्रॉब्लम्स आई ने, दैन असी उसमें पेशेंट्स के साइड इफेक्ट ने, कॉन्ट्राइंडिकेशन के इस कंडीशन के उसमें नहीं देनिया है। कॉन्ग्रेडिएशंस मीनस की आ कॉन्ट्राइंडिकेशन, एक्टिव और रीसेंट आर्टरियल थ्रोम्बोलेक्टिक डिसीज, उन्होंने कोई भी एंजाइना मायोकार्डियल इन्फेक्शन कोई भी कार्डियक जो डिसऑर्डर है तो असं उसमें कोई भी मेडिकेशन नहीं देने। अनट्रीटेड हाइपरटेंशन है, नॉन हाइपरसेंसिटिविटी टू द एक्टिव सबस्टांसिस टू एनी ऑफ टू द एक्सपेक्टेशन, दैन प्रोफेरेक्सिया क्यूटीनिया टर्बा, दैट इज द अब्सोल्टेंट ड्रग होंगी है जी कि असी पेशेंट्स में प्रोवाइड करवाने हैं। ये की होंगे है कि मीनोपोजल्स असी मेडिकेशन दे तो दें बट ये जस्ट बोनी स्ट्रक्चर प्रोटेक्ट करती है बट ये हारमोनस से थोड़ा घट इफेक्ट पाती है। नैक्सट हारमोनल थैरेपी, ईस्ट्रोजन ओरली दे सकते हैं पेशेंट नूं या फिर सी ई ई फॉर्म के 0.6 से एम जी के सी तो हैगा है कॉन्जुगेटड ईस्ट्रोजन इकोइन, ठीक है जी। ट्रांसडर्मल पैचेस होंगे ने, सेम प्रोसैस के आते हैं। वजाइनल स्क्रीन असी पेशेंट्स नूं प्रिस्क्राइब करा सकते हैं। प्रोजेस्टाइन के ओरल मेड्रोहैक्सी प्रोजेस्ट्रॉइन एसीटेट मेडिकेशन दे सकते हैं, प्रोजेस्ट्रॉन्स दियाँ या फिर कॉम्बीनेशन दे सकते हैं ईस्ट्रोजन प्लस प्रोजेस्ट्रॉन्स मेडिकेशन का। नेक्स्ट इज द एंड्रोजेंस ओरल एस्टिलेटेड ईस्ट्रोजन एंड मेथिलाइल टेस्ट्रॉइन मेडिकेशन, जिद टेस्ट्रॉन्स का लैवल जो ज़्यादा इफेक्टेड हो रहा तो ईस्ट्रोजन प्लस कंबाइन ऑफ द टेस्ट्रॉन्स मेडिकेशन देनी है। ट्रांसडर्मल पैचेस असं पेशेंट को दे सकते हैं। नैक्सट इज अस पेंटाइसिस, दैट इज द एंड्रीनो रेसिड्रोनेटेड एब्यूटेड एरिड्रोनेट मेडिकेशंस ने, दीज आर मेडिकेशन प्रोवाइड टू द एज अ प्रिवेंटिव मेजर ऑफ टू द बोन डेंसिटी, जे बोनस के डिसऑर्डरस जो पेशेंट्स में आ रहे हैं उन्होंने एज अ प्रिवेंशन के उसू मेडिकेशन दे सकते हैं। सिलेक्टिव ईस्ट्रोजन रिसेप्टर मॉड्यूलेटर दे सकते हैं पेशेंट ये मेडिकेशन ने जिड़िया कि पेशेंट्स के हारमोनल लैवल से इफेक्ट पाया ने। अल्टरनेटिव दे विच की आ फाइटो ईस्ट्रोजन प्लांट डिवाइडेड ईस्ट्रोजन लाइक कंपोनेंट दैट कैन बी प्रोड्यूस ईस्ट्रोजन लाइक इफेक्ट हो पेशेंट्स में, जिन्होंने अभी क्या होम रेमेडीज़ कह सकते हैं कि प्लांट बेसिस जिन्होंने अभी नैचुरल्स के अंडर कह सकते हैं कि वो मिल्क शेक ले सकती है या जो पाउडर्स आते हैं ईस्ट्रोजनस के या फिर वो की है जिड़े कि न्यूट्रिएंट कंपोनेंट्स के अंडर आते हैं और प्लांट बेस्ड होंगे, मेडिकल कंपोनेंट केमिकल्स कंपोजिशन नहीं होंगी, वो असं पेशेंट्स में प्रोवाइड करवा सकते हैं जिड़िया कि हारमोनल थैरेपीज में प्रमोट करते हैं या हारमोनल लैवल मेंटेन करके रखने लिए इंसेंशनल होंगे। थैंक यू स्टूडेंट्स।